दोस्तों, मैं हूँ पावित्री देवी और स्वागत करती हूँ शिव शक्ति घरेलू उपचार चैनल में। आप हमारे चैनल को देख रहे हैं और आज मैं बताने जा रही हूँ सर्दी जुकाम हो जाता है तो घर पे काढ़ा कैसे बनाएं और 1 घंटे में आराम पाएं। तो इसके लिए मैं बता रही हूँ। तो इसमें तुलसी पत्ता रहेगा 10 ग्राम, 5 ग्राम लौंग, 5 ग्राम काली मिर्च, जवाइन 10 ग्राम, 5 ग्राम मेथी दाना, आधी रहेगा जायफल, दालचीनी रहेगा 4 ग्राम, 15 ग्राम हल्दी, 3 ग्राम चाय पत्ती और 15 ग्राम अदरक। 150 ग्राम उसमें गुड़ रहेगा, जो कि 600 ग्राम पानी में आपको अच्छी तरह से उबालना है। उसको इतना अच्छी तरह से पकाना है कि 600 ग्राम पानी का वो आप 500 ग्राम कर लीजिए। उसको आप जितना चाय पीते हैं उतना गरम आप पिए, थोड़ा थोड़ा करके दिन में 2 से 3 बार। इसको आपको पीने के बाद आपको कितने बार सर्दी जुकाम बदन दर्द है तो आपको 1 घंटा में आराम मिल जाएगा। तो आप ये काढ़ा के लाभ उठाइए और हमारे चैनल देखिए और लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। और ये काढ़ा ये बहुत लोग आजमाते हैं, 100% लाभ मिलता है। अगर किसी के मधुमेह की बीमारी है तो वो नमक डाल के पिएं। वो जो गुड़ में पकाना है तो वो गुड़ में नहीं पकाएं, वो आप नमक डाल के पकाएं तो उसमें आपको ज़्यादा लाभदायक देगा सेंधा नमक। और सेंधा नमक नहीं है तो आप इसी नमक में पकाइए। तो धन्यवाद, जय माता जी। अब हमारे चैनल को देखिए और लाइक सब्सक्राइब कीजिए।